एसी में जाते ही नाक बहना शुरू, परफ्यूम या ठंडी हवा के लगते ही छींकों का शुरू हो जाना, और जब भी एलर्जी का टेस्ट करते हैं तो नेगेटिव आता है। इसको हम नाक की एलर्जी नहीं बल्कि वेसोमोटर राइनाइटिस कहते हैं, यानी कि ऐसी नाक की एलर्जी जो कि खून की नालियों की सोजिश की वजह से हो जाती है। जब खून की नालियां बहुत ज़्यादा सूज जाती हैं तो उसकी वजह से रेशा बहुत ज़्यादा बनने लग पड़ता है। इसके इलाज के लिए हम मोटिलोकास्ट, इबेस्टीन और नाक का स्प्रे तो इस्तेमाल करवाते ही हैं, तो साथ में भाप लेने का भी मशवरा देते हैं। लेकिन अगर मसला फिर भी हल ना हो तो इसमें हम ऑपरेशन की तरफ जा सकते हैं, जिसमें खासतौर पर नाक के अंदर जो गोश्त होता है जिसको हम टर्बिनेट्स कहते हैं, उसको लेज़र से ख़त्म कर दिया जाता है। और अगर मसला फिर भी हल ना हो तो दिमाग से आने वाली वो नर्व जो कि इन तमाम अलामात का सबब बनती है, हम उसको ऑपरेशन करके बंद कर देते हैं। एसी में जाते ही नाक बहना शुरू, परफ्यूम या ठंडी हवा के लगते ही छींकों का शुरू हो जाना, और जब भी एलर्जी का टेस्ट करते हैं तो नेगेटिव आता है। इसको हम नाक की एलर्जी नहीं बल्कि वेसोमोटर राइनाइटिस कहते हैं, यानी कि ऐसी नाक की एलर्जी जो कि खून की नालियों की सोजिश की वजह से हो जाती है। जब खून की नालियां बहुत ज़्यादा सूज जाती हैं तो उसकी वजह से रेशा बहुत ज़्यादा बनने लग पड़ता है। इसके इलाज के लिए हम मोटिलोकास्ट, इबेस्टीन और नाक का स्प्रे तो इस्तेमाल करवाते ही हैं, तो साथ में भाप लेने का भी मशवरा देते हैं। लेकिन अगर मसला फिर भी हल ना हो तो इसमें हम ऑपरेशन की तरफ जा सकते हैं, जिसमें खासतौर पर नाक के अंदर जो गोश्त होता है जिसको हम टर्बिनेट्स कहते हैं, उसको लेज़र से ख़त्म कर दिया जाता है। और अगर मसला फिर भी हल ना हो तो दिमाग से आने वाली वो नर्व जो कि इन तमाम अलामात का सबब बनती है, हम उसको ऑपरेशन करके बंद कर देते हैं।